हम बना रहे हैं आज अदरक का काढ़ा बना रहे हैं। ये खांसी के लिए बहुत ही बढ़िया होता है। इसमें अब हम शहद डालेंगे। आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं। मैं पतंजलि का यूज़ करता हूँ, ये सबसे बेस्ट होता है। तो ये काढ़ा रात को सोने से पहले पीकर सोना चाहिए, जिसको खांसी बहुत ज़्यादा होती है और रीशा भी है। तो ये शहद इसमें हम डालेंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा उसके बाद हम डालकर इसे थोड़ी देर बाद पी लेंगे। और रात को सोने से पहले पीना है। इसको पीने के बाद हम कुछ भी नहीं खाएंगे, ये ध्यान रखना है सभी को, कुछ नहीं खाएंगे। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो। ये हमें 1 चम्मच डालना है इस पर। अपनी ज़रूरत के अनुसार आप कम ज़्यादा डाल सकते हैं, कोई इशू नहीं है ऐसा।